आज के हमारे इस वीडियो का टॉपिक है हाउ टू फिक्स कॉन्ट्रैक्टर नॉइज प्रॉब्लम। मतलब कि आज के इस वीडियो के अंदर हम जानेंगे कि आखिर कॉन्ट्रैक्टर में से जो नॉइज की प्रॉब्लम आती है, जो हार्मिंग साउंड आता है, उसको हम किस तरीके से सही कर सकते हैं। दोस्तों आज का जो हमारा यह टॉपिक है, इससे जुड़ा सवाल इलेक्ट्रिशियन से भी कई बार इंटरव्यू के अंदर पूछ लिया जाता है। इस तरीके का क्वेश्चन इंटरव्यू में इस चीज को चेक करने के लिए पूछ लिया जाता है कि आखिर जो इलेक्ट्रिशियन है, उस इलेक्ट्रिशियन को कुछ प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस है या नहीं है, कुछ प्रैक्टिकल नॉलेज है या नहीं है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर हम इसी सवाल का जवाब जानेंगे। और अगर आपके पास भी कोई कॉन्ट्रैक्टर है और उसमें नॉइज प्रॉब्लम हो रही है, तो आप उसको कैसे सही करोगे वो भी हम जान लेंगे। तो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। दोस्तों सबसे पहली चीज जो आपको पता होनी चाहिए कि जो कॉन्ट्रैक्टर में जो नॉइज की प्रॉब्लम है, वो किसी भी एक चीज पे आधारित नहीं है। ये हमारे टोटल 3 फैक्टर पे डिपेंड करती है। तो मैं 3 फैक्टर क्या क्या है वो एक एक करके बता देता हूँ। अगर आपका कोई भी कॉन्ट्रैक्टर ऑन होने पर आवाज कर रहा है, तो सबसे पहली चीज जो आप चेक करेंगे वो करेंगे सप्लाई सोर्स। अब दोस्तों इस पहले पॉइंट के अंदर आपको क्या चेक करना है, तो इसके अंदर कुल 2 से 3 चीज चेक करनी है। सबसे पहली चीज देखनी है कि हमारा जो कॉन्ट्रैक्टर है, ये कॉन्ट्रैक्टर कितने वोल्टेज पे ऑपरेट हो रहा है। जैसे कि इस कॉन्ट्रैक्टर में देखा कि ये 220 वोल्टेज पे ऑपरेट हो रहा है। तो अब इसके बाद में मुझे क्या करना है कि मेरा जो कॉन्ट्रैक्टर है, इस कॉन्ट्रैक्टर को जो सप्लाई दे रहे हैं, हम जो वोल्टेज दे रहे हैं, वो वोल्टेज पूरे मिल रहे नहीं मिल रहे। तो इसके लिए मैं मल्टीमीटर लाऊंगा और इसके A1 A2 टर्मिनल पे वोल्टेज को चेक करूंगा। अगर दोस्तों यहाँ पर हमारे वोल्टेज 220 की जगह 200 तक भी आ रहे हैं, तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। पर अगर काफी ज्यादा कम, जैसे 160 170 वोल्टेज तक आ रहे हैं, तो हमारी उस समय प्रॉब्लम हो सकती है। तो ऐसी समस्या अगर आ रही है, तो हम क्या करेंगे, इस कॉन्ट्रैक्टर में एक बार पूरे वोल्टेज देके देखेंगे और देखेंगे कि हमारी जो प्रॉब्लम है, वो प्रॉब्लम खत्म हो चुकी है या नहीं हुई। इसी के साथ साथ दोस्तों जो पहला पॉइंट है, जो सप्लाई सोर्स का है, इसके अंदर हमको मेन चीज यह है पता करनी है कि हमारा जो कॉन्ट्रैक्टर है, इस कॉन्ट्रैक्टर की जो कॉइल है, जो कि हमारे A1 A2 पॉइंट से जुड़ी होती है, उसको पूरी तरीके से सप्लाई मिल रही है या नहीं मिल रही। तो इसके लिए हमको एक और चीज को चेक करनी है, वो देखनी है लूज कनेक्शन। तो हमको यह भी देख लेना है कि हमारा जो A1 A2 पॉइंट है, ये अच्छी तरीके से टाइट कनेक्ट तो है या नहीं। कहीं यहाँ पे लूज भी होता है, तो उससे भी हमारी प्रॉब्लम आ सकती है। अब दोस्तों इस तरीके से आपने पहले पॉइंट को तो चेक कर लिया, पर आपको कोई भी कॉन्ट्रैक्टर में समस्या नहीं मिली, तो हम क्या करेंगे, इसके बाद में हम सेकंड पॉइंट पे आएंगे। सेकंड पॉइंट होता है दोस्तों, हमारे जो कॉन्ट्रैक्टर में जो कॉइल लगी होती है, उस कॉइल का जो इंसुलेशन है, वो इंसुलेशन कहीं से कोई डैमेज तो नहीं है, कहीं हमारा इंसुलेशन वीक तो नहीं हो गया। क्योंकि समय के साथ में जब हमारा कॉन्ट्रैक्टर पुराना हो जाता है, तो इसकी जो वाइंडिंग का इंसुलेशन होता है, वो धीरे धीरे वीक होता जाता है। तो अगर ये ज्यादा वीक हो जाता है, तो उससे भी हमें समस्या हो सकती है। तो दोस्तों हमारे कॉन्ट्रैक्टर की कॉइल सही है या फिर नहीं, तो इसके लिए हमको क्या करना है, इसके लिए हमको वापस से हमारा मल्टीमीटर को ले लेना है और मल्टीमीटर को मेरे को रेजिस्टेंस पे सेट कर लेना है। तो अभी मैंने मेरे इस मल्टीमीटर को 2000 ओम की रेजिस्टेंस वैल्यू पे सेट कर रखा है। अब इसके बाद में दोस्तों नेक्स्ट हम क्या करेंगे, हमारे जो कॉन्ट्रैक्टर की कॉइल के जो पॉइंट है, उस पॉइंट पे हमको रेजिस्टेंस चेक करना है। जैसा कि हम सभी को पहले से ही पता है कि इसका जो A1 A2 पॉइंट है, इस पे हमारे कॉन्ट्रैक्टर की कॉइल के वायर आ रहे हैं। तो मैं क्या करूंगा, मल्टीमीटर की एक प्रो को A1 पे और दूसरी को A2 पे लगाऊंगा। तो दोस्तों इसको लगाने के बाद में अगर मेरी वैल्यू बार बार पूरी तरीके से चेंज हो रही है, जैसे आपको इस तरीके से दिख रही है बार बार चेंज होती हुई, तो अगर आपके ऐसे हो रही है, तो मतलब हमारी जो कॉइल है, वो कॉइल में प्रॉब्लम हो सकती है। पर अगर आपकी वैल्यू पूरी तरीके से फिक्स आ रही है, जैसे कि अभी आपको इस मल्टीमीटर में दिखेगा, ये 2-3 सेकंड तक वेरी करेगी, फिर एक जगह आके सेट हो जाएगी। तो अभी यहाँ पे ये 360 पे आके सेट हो गई। तो अगर हमारे कॉइल का रेजिस्टेंस एक जगह आकर फिक्स हो जाता है, तो मतलब हमारी जो कॉइल है, उस कॉइल में कोई प्रॉब्लम नहीं है, उसका इंसुलेशन फेल नहीं है। पर अगर हमारे कॉइल का रेजिस्टेंस बार बार चेंज हो रहा है, मतलब कभी 300 हो गया, फिर उसके बाद में 700 हो गया, फिर 900 हो गया, फिर वापस से 300 हो गया, तो मतलब हमारा जो कॉइल है, वो कॉइल कहीं ना कहीं गड़बड़ है। तो हमको कॉइल चेंज करने की जरूरत है। दोस्तों ये जो हमको कॉइल को चेंज करने की जरूरत पड़ती है, ये काफी ज्यादा आसान है चेंज करना। अभी आप यह भी इस वीडियो के अंदर सीख लेंगे। दोस्तों अभी तक हमने हमारे इस कॉन्ट्रैक्टर के 2 पॉइंट को चेक कर लिया, पर अभी भी हमें कोई प्रॉब्लम नहीं मिलती है। तो हमको आखिरी के अंदर तीसरे पॉइंट पे आ जाना है। दोस्तों जो तीसरे नंबर की प्रॉब्लम होती है, ये होती है हमारा जो कॉन्ट्रैक्टर होता है, उस कॉन्ट्रैक्टर के अंदर जो आयरन कोर बनी होती है, उस आयरन कोर पर अगर हमारा कार्बन जमा हो जाता है, तो हमारा जो कॉन्ट्रैक्टर है, ये कॉन्ट्रैक्टर हमिंग साउंड करता है। तो आखिर इस तीसरे नंबर की प्रॉब्लम आप कैसे चेक करेंगे और इसे कैसे सही करेंगे, वो हम देख लेते हैं। इसके लिए दोस्तों आपको सबसे पहले इस कॉन्ट्रैक्टर को खोल लेना है। कॉन्ट्रैक्टर को खोलना, सभी कॉन्ट्रैक्टर का अलग अलग डिजाइन होता है। इस कॉन्ट्रैक्टर के अंदर काफी ज्यादा सिंपल है। इसके अंदर सिर्फ एक इस साइड क्लिप दे रखी है और एक दूसरी साइड क्लिप दे रखी है। किसी किसी कॉन्ट्रैक्टर में यहाँ पे क्लिप की जगह यहाँ पर हमारे स्क्रू होते हैं, उस स्क्रू को आपको खोल लेना है और 2-3 स्क्रू होंगे, उस स्क्रू को खोलते ही आपका कॉन्ट्रैक्टर खुल जाएगा। अब दोस्तों ये जो ऊपर का हेड है, इस हेड को मैं बाहर निकाल लेता हूँ। इस कॉन्ट्रैक्टर के हेड को अलग करते ही आपको कुछ इस प्रकार की चीजें कॉन्ट्रैक्टर में दिखेगी। सबसे पहली चीज आपको यहाँ पे एक आयरन कोर दिख रही है और दूसरी आयरन कोर आपको इस जगह दिख रही है। तो ये जो दोनों आयरन कोर होती है ना, ये दोनों आयरन कोर के बीच में अगर कार्बन आ जाता है, तो हमारा जो कॉन्ट्रैक्टर है, वो कॉन्ट्रैक्टर हमिंग साउंड करता है। तो हमको क्या करना है दोस्तों, सबसे पहली चीज हमारे इस कॉन्ट्रैक्टर में यहाँ पे कॉइल आ रही है, तो मैं क्या करूंगा, इस कॉइल को पहले बाहर निकाल लूंगा। तो अभी मैंने हमारे इस कॉइल को बाहर निकाल लिया। अब मेरे को मेरी दोनों आयरन कोर दिख जाती है। तो ये स्प्रिंग को मैं साइड में करूंगा
और ये जो मेरी दोनों आयरन कोर है, इस कोर पे मुझे देखना है कि यहाँ पर कोई कार्बन तो नहीं आ गया है। दोस्तों क्या होता है, जब ये हमारा कॉन्टैक्टर बार बार बंद चालू होता है तो इसके बीच में यहाँ पे मॉइस्चर आने के कारण या धूल मिट्टी के आने के कारण यहाँ पे हमारा धीरे धीरे आके कार्बन जमा हो जाता है। तो इन तीनों पॉइंट को आपको, अगर यहाँ पे कार्बन दिख रहा है तो आपको इन तीनों पॉइंट को एक एक करके एमरी पेपर से साफ कर लेना है। यहाँ पे एमरी पेपर अगर आप 0 नंबर का यूज करेंगे तो और भी अच्छा रहेगा, पर जो भी अगर आपके पास एमरी पेपर है या फिर किसी भी चीज से, आपको इसको अच्छे से क्लीन कर लेना है। जैसे कि अभी आपको यहाँ पे दिख रहा है, ये तीनों पॉइंट जो है वो पूरी तरीके से क्लीन है। तो अगर आपके भी इस तरीके से आयरन कोर क्लीन हो जाएगी तो आपके भी कॉन्टैक्टर में जो नॉइस की प्रॉब्लम है वो खत्म हो जाएगी। और दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया था, मैं आपको कॉइल चेंज करना भी बता दूंगा। तो कॉइल चेंज करना काफी ज्यादा सिंपल होता है। आपको इस तरीके से कॉन्टैक्टर को खोल लेना है और जो कॉइल बाहर निकल गई, इस तरीके से कॉइल एक और मार्केट से आपको लेके आ जानी है। आप ये कॉइल को लेके जाएंगे और इस तरीके की सेम डिजाइन की कॉइल लेके आएंगे, क्योंकि हमारे जो कॉन्टैक्टर होता है सभी के अंदर अलग अलग डिजाइन की कॉइल लगती रहती है। तो आप सेम इस डिजाइन की कॉइल लेके आएंगे और उस कॉइल को वापस से हमारे इस कॉन्टैक्टर में फिट कर देंगे। अब इस कॉइल को इस तरीके से रखने के बाद में आपको देख लेना है कि आपके पुराना कॉन्टैक्टर जैसा आपने खोला उसके अंदर कैसी डिजाइन थी। इसके अंदर हमारी जो आयरन कोर है, इसके ऊपर मैंने यहाँ पे स्प्रिंग लगाई और स्प्रिंग लगा के इस कॉन्टैक्टर के हेड को वापस से इसके बेस के साथ में फिट कर देना है। दोस्तों यहाँ पर देखिए, अभी एक प्रॉब्लम आ रही है, ये आपके सामने भी आ सकती है। कभी भी आपका कॉन्टैक्टर पूरी तरीके से अंदर नहीं जा रहा है तो आपको यहाँ पे जबरदस्ती नहीं करनी है, क्योंकि कॉन्टैक्टर इजीली जाना चाहिए। अगर आपका कॉन्टैक्टर ऐसे दिक्कत कर रहा है, यहाँ पे जैसे अभी यहाँ पे गैप दिख रहा है, तो ये हमारी जो क्लिप है, क्लिप लगेगी नहीं। तो हमको क्या करना है, कॉन्टैक्टर वापस निकाल लेना है और इसको अपोजिट साइड से वापस घुमा के लगा देना है। तो अभी मैं इसको दूसरी साइड से फिट करूंगा तो ये देखिए बिल्कुल आसानी जाके फिट हो जा रहा है। अब मैं क्या करूंगा, दोनों क्लिप को लगा लूंगा तो इस तरीके से हमारा कॉन्टैक्टर खुल के वापस से फिट हो चुका है। तो दोस्तों अगर आपके भी कंपनी का कोई कॉन्टैक्टर साउंड कर रहा है या फिर आपसे इंटरव्यू में इसके बारे में पूछा जाता है, तो आप ये तीनों एक एक करके पॉइंट बताएंगे। सबसे पहले कि हम सप्लाई सोर्स को चेक करेंगे कि हमारे कॉन्टैक्टर के A1 A2 पॉइंट पे सप्लाई बराबर मिल रही है। सेकंड पे हम चेक करेंगे कि हमारे जो कॉन्टैक्टर की कॉइल है उसका इंसुलेशन को चेक करेंगे। अगर हमको लगेगा कि हमारा जो इंसुलेशन है वो बार बार चेंज हो रहा है, एक जगह पे फिक्स नहीं हो रहा है, तो उस समय हम हमारी पुरानी कॉइल को नई कॉइल से रिप्लेस करेंगे। और आखिरी में तीसरा पॉइंट हम चेक करेंगे हमारे कॉन्टैक्टर की जो आयरन कोर है वो आयरन कोर कहीं से कार्बनाइज तो नहीं हो चुकी है, क्योंकि अगर हमारी आयरन कोर पे कार्बन आ जाता है तब जब वह दोनों आयरन कोर आपस में टच होती है तो उसके बीच में काफी ज्यादा एयर गैप रह जाता है। तो उस एयर गैप के कारण हमारा जो कॉन्टैक्टर है वो कॉन्टैक्टर हमिंग साउंड करने लग जाता है। तो दोस्तों यही कुल मुख्य 3 पॉइंट है जिसको आपको आगे से ध्यान रखना है। तो दोस्तों उम्मीद है कि आज के इस वीडियो के माध्यम से आपको कुछ बेहतर जानकारी मिली होगी। आपको ये वीडियो कैसा लगा, इस वीडियो को लाइक करके जरूर बताएं। अगर आपको कोई भी सवाल इस वीडियो के प्रति या फिर इलेक्ट्रिकल जुड़ा तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। इलेक्ट्रिकल की वीडियो अगर आप देखना पसंद करते हैं, आज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।